नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीतीश। आप देख रहे हैं नीतीश पंडित यूट्यूब चैनल। तो आज एक कीबोर्ड आया है, तो उसका अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसका क्या क्या कैसा है। तो यहाँ पे हम ओपन करते हैं। फ्लिपकार्ट से आया है। यहाँ पे इसका प्राइस देख सकते हैं, 639 रुपये। चलिए अब देखते हैं कैसा कीबोर्ड है। ये आप देख सकते हैं, ये जेब्रोनिक का है, DLK01। पतला सा है। चलिए इसको ओपन, यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ, यहाँ पे लिखा है 899, लेकिन इतना का नहीं है, कम का है, हम बताते हैं। और ये यहाँ पे आप देख सकते हैं वाइट कलर है, 104 की सारा डिटेल्स यहाँ पे है। चलिए इसको ओपन करते हैं। यहाँ पे 2 टेप है, इसको ओपन करते हैं। तो ये रहा कीबोर्ड। यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसमें रुपए का भी एक स्पेशल की दिया हुआ है। यहाँ पे इसमें भी आप देख सकते हैं, इसमें भी दिया है। यहाँ पे ये एकदम पतला सा है कीबोर्ड। तो इसका वायर भी लगभग 2 मीटर है। हाँ, इसका वायर 2 मीटर है। 1.8 मीटर यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको टाइप करके दिखा रहे हैं। तो मेरे पास लैपटॉप या पीसी तो नहीं है, तो हम इसको मोबाइल में ही लगा के दिखाते हैं। ये अपना OTG, यहाँ पे इसको लगाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आ गया। चलिए अब टाइप करके देख लेते हैं। अब आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं टाइप हो रहा है। नंबर भी ठीक से काम कर रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं, ये नंबर लॉक। तो यही था आज का वीडियो। आपको कैसा लगा है हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।